हाई कार्ब्स से परेशान हो? आप अकेले नहीं हो। चलो देखते हैं क्यों। दरअसल हाई कार्ब्स तब आते हैं जब आपका डायाफ्रागम, वो मसल जो आपके फेफड़ों के नीचे होता है, चिढ़ जाता है और स्पैज्म होने लगता है। इसी वजह से वो अचानक हिक की आवाज आती है। और सुनो, ये भी जान लो कि हाई कार्ब्स बहुत तेज खाना खाने से, कोल्ड ड्रिंक पीने से या जोर से हंसने से भी आ सकते हैं। तो अगली बार जब आपको हाई कार्ब्स आए तो आपको पता होगा कि माजरा क्या है।